किसान संतरा खा रहा होता है, पर उसे स्वाद पूरा नहीं आता। किसान टोपी वाले तोते पर चिल्लाता है, ए तोता, तू इतना चुप क्यों है? तोता डरकर संतरे का पेड़ लगा देता है, फिर बहुत सारा पानी डालता है। फिर पेड़ बड़ा हो जाता है। फिर तोता बहुत सारे संतरे तोड़ता है। फिर ट्रैक्टर में भरकर किसान के पास ले जाता है और किसान संतरे मजे से खाता है। फिर तोता रोने लगता है, फिर लाइक सब्सक्राइब नहीं किया